फार्मर भाइयों नमस्कार। ये देखो फार्मर भाइयों, रात का नज़ारा फार्म में। ये बिल्कुल शोरूम टाइप बना दिया है। पिग फार्मिंग का नज़ारा। ये कहते हैं ना कि इंडिया में तो सुअर ऐसे ही पड़ते हैं। थोड़ा हम का लोगों को दिखा दें कि भाई इंडिया वाले कर नहीं पाए तो कुछ बेटर भी कर सकते हैं। ये नाइट का नज़ारा भैया अपने फार्म का। अभी 2-4 दिन में इसके अंदर गृह प्रवेश हो जाएगा एनिमल का, फिर दिखाएंगे।